दोस्तों यह सांप अपनी जान पर खेल कर कुछ खा लेता है और जब पलटी करता है फिर जो निकलता है उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। जैसे इन एनिमल रेस्क्यू वालों को पता चलता है कि एक घर में बहुत ही जहरीला सांप है तो वे तुरंत इस सांप का रेस्क्यू करने में लग जाते हैं और बहुत मशक्कत के बाद सांप को बाहर निकाल लेते हैं। फिर ये सांप जो खाया होता है उसे पलटी करने में लग जाता है। फिर जो निकलता है उसे देखने से पहले ये माता रानी जो भी मेरे इस वीडियो को बिना स्किप के लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है उससे घर को धन से भर देना और आप भी इस कमेंट बॉक्स को जय माता दी से पूरा भर देना। तो दोस्तों यह सांप भूख के मारे एक नहीं दो नहीं पूरे 4 अंडों को खा लेता है।